YouTube के बेल आइकन को बजाना ना भूलें हमारे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। The Congress Party has unequivocally supported our armed forces and the government on issues of national security. However, the recent attempt by China to foster a Dekalam 2, this time in Arunachal Pradesh, has raised serious concerns. Even though we command our security forces, we have timely prevented further road construction. While false bravado, chest thumping, and TV studio warfare are tools employed by Modi government to manage headlines when it comes to critical issues of national security. A road has been built in Arunachal Pradesh, 1.3 or 4 kilometers inside the state of Arunachal Pradesh. My simple question to the state, to the government of India is, have we issued a franchise to the Chinese government to build roads within India, within our territory? Why is this happening? Roads built in Indian territory, what was our intelligence doing? What was our defense minister doing? What was our home minister doing? Roads built within our country, and then you confiscate the road building equipment. We have a suggestion that under the Prime Minister's program of PMGSY, the issue is that a total population of 54, you do not build roads. But for security reasons, the Congress Party would advise the Prime Minister to look at it again, to build roads there, so that security intelligence could be improved. How can the Chinese build roads in Indian territory? You talk about respect for the army. It's a total intelligence failure. How do you explain this? This is not one case. We have suggestions on a variety of issues. There are equipments with India, the projects which have been dropped. For what reasons, we do not know. The issue of mine sweeping, these equipments, these projects have all been pending. You talk about national security. Where is the national security you're talking about? The point is, when you talk about security issues, it cannot be a monologue. You should consult the other parties involved. You should talk to your own political parties. Monologue is no solution. You need to talk to people to come to conclusions, to learn backgrounders. 42 months and what have you learned? You're using our projects. Whether it is Aadhaar, GST, or any project, you rename it, but you mess it up thoroughly. And how thorough is this that you've seen it? Roads built in Indian territory. Modi government has reportedly scrapped a 32,000 crore project to build 12 advanced mine sweepers in Goa shipyard. And why? When defense is so much a priority, when the Indian National Congress, the opposition parties are all supportive of you, why is this happening? Your INS, which had a fire, and you came to know about it only when Doklam was needed. Is there no supervisory control? What is the defense minister of this country doing? These are issues in public domain. We are just pointing out few of them. But the point is, national security is being ignored. And why? The taxpayer is paying his money. The defense, the army, is fighting it out. Our brave hearts are losing life. Are we only there to be there at their cremation grounds, paying respect? And this television warfare, declaring wars on television media, grabbing headlines, is that your only business?
We question the priority of this government on defense, national security of this country. I have nothing more to add if any questions are there. जी ये सरकार जो है टेलीविजन चैनल्स पर युद्ध का जो डिफेंस जब हम देखते हैं नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज पर हम एक्स आर्मी मैन को देखते हैं सुनते हैं कि जैसे युद्ध यहीं से डिक्लेयर करेंगे लेकिन सच्चाई क्या है ग्राउंड जीरो पर क्या हो रहा है एक किलोमीटर से ज्यादा सड़क बनाए हैं और वो सड़क इंडियन टेरिटरी में और किसने बनाया चीन और कोई जवाब नहीं टेलीविजन मीडिया से आप जो भी इस्तेमाल करते हो जो भी टेक्निक अडॉप्ट करते हो पेट्रियोटिज्म की बात कर रहे हो नेशनल सिक्योरिटी की बात करते हो लेकिन जमीनी हालात पर क्या है कुछ भी तो नहीं है बड़े प्रोजेक्ट्स थे माइंड स्वीपिंग का INS की जो शिप है जिस पर आग लगा था और वो जब ही पता लगा जब डॉकलम का इश्यू था अब नेशनल सिक्योरिटी पर टोटल फेलियर है 50 से ज्यादा इंकर्शंस चीन की तरफ से हुआ है ये पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा हूं वहां 2000 से ज्यादा इंकर्शंस हुआ है इनके 42 मंथ्स में हम नेशनल सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं फौजों का इज्जत की बात कर रहे हैं हम उनको किस खतरे में डाल रहे हैं कभी सोचा है बस मुझे इतना ही कहना था कि सरकार का नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज पर हम प्रश्न चिन्ह लगाते हैं सर के राजा फॉर्मर टेलीकॉम मिनिस्टर ने जो बुक लिखी है जी उसमें उन्होंने मनमोहन सिंह पर आरोप लगाया है कहा है कि सब कुछ बताया था मैंने उनको पॉलिसी के बारे में फिर भी जब मैं जेल गया तो वो चुप रहे और साथ ही ये भी आरोप लगाया है कि एक चिट्ठी प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से तब उनको मिली थी जिसमें दूरसंचार कंपनियों के हितों को बढ़ावा देने जैसी भाषा का इस्तेमाल किया गया देखिए मैंने ये किताब देखा नहीं है तो इस पर स्वाभाविक मुझे उत्तर देना बड़ा मुश्किल होगा क्योंकि किस कॉन्टेक्स्ट में बोला है और कैसे क्या कॉन्टेक्स्ट में बोला है प्रधानमंत्री से कॉन्टेक्ट में थे कैबिनेट मिनिस्टर थे वो और प्राइम मिनिस्टर उन दिनों का प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह जी ने इस पर अपना टिप्पणी किया हुआ था ऐसा तो नहीं है कि उनको सपोर्ट नहीं किया लेकिन अब क्या स्थिति है अब उनको सबको क्लीन चिट दिया गया और वो सबसे बड़ा वर्चुअल ये था कि भाई एक वर्चुअल लॉस आज ये साबित हुआ है कि वो जो इश्यूज हमने उठाए थे वो सच्चा सच था और अब अगर किताब में कुछ लिखा है हम पहले पढ़ेंगे उसके बाद प्रक्रिया देंगे एक और सर दिल्ली पुस्तक मेला में आरएसएस से जुड़ा संगठन एक ऐसी किताब बांट रहा है लव जिहाद पर और वो कह रहा है कि ये हिंदू लड़कियों को समझने की जरूरत है इसलिए इस तरह की किताब बढ़ रही है देखिए आरएसएस जो किताब लिखते हैं बजरंग दल जो किताब लिखते हैं इसकी जवाब सरकार को देना है सरकार अगर समझता है ये पॉलिसी लाइन है तो जवाब देना क्लेरिफिकेशन सरकार से आना है कांग्रेस पार्टी इस पर क्या कहेंगे वो जो एग्जिबिशन है सरकारी है ये एग्जिबिटर्स कौन हैं वो भी सरकार के साथ मिले हुए लोग हैं तो जवाब किसको देना है सरकार को देना है कांग्रेस पार्टी को नहीं देना इस विषय पर अमित शाह ने कर्नाटक में कांग्रेस को एंटी हिंदू कहा है और उसके जवाब में सीधे रमैया जी कहते हैं कि आरएसएस और बीजेपी जो है उसमें जो लोग हैं वो आतंकवादी हैं देखिए शाह जी का मकसद है कि इलेक्शन जीते कैसे जीते वो उनका एंगल है अभी एक सरकार को कहना कि एंटी हिंदू है बड़ा अजीब बात है और वो अमित शाह जी कर सकते हैं इससे इलेक्शन जीत सकते हैं नहीं जीत सकते वो कर्नाटक के लोग तय करेंगे ना शाह जी करेंगे ना सीतारामैया जी करेंगे लोगों को तय करना है कि ये सरकार किसका है इलेक्ट किसने किया उनका एजेंडा उन्होंने ख़त्म किया कि नहीं आप हिंदू हैं मुसलमान हैं ये क्वेश्चन शाह जी पूछ सकते हम कभी इसका जवाब देंगे भी नहीं ना चाहेंगे भी नहीं देंगे जो उन्होंने आतंकवादी कहा है बीजेपी और आरएसएस में देखिए एक स्टेट का मुख्यमंत्री है जैसे प्रधानमंत्री है उनका पुलिस इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स है उनके पास इनपुट्स है हो सकता है कि मुख्यमंत्री के पास कुछ इनपुट है जो हमारे पास नहीं है इन हालातों में आप ये प्रश्न आपको मुख्यमंत्री से पूछना होगा क्लेरिफिकेशन लेना होगा क्योंकि उनके पास जब तक इंटेलिजेंस इनपुट कुछ ना हो ऐसे बातें करेंगे नहीं अगर इनपुट है
तो स्वाभाविक है कि उन्होंने सही कहा हो। एक सवाल इधर से सर, पुलवामा में सीआरपीएफ कैंप पर हमला हुआ था, इस पर खुलासा हुआ है कि आतंकी जैश से जुड़े आतंकी थे, उन लोगों ने सिर्फ बुलेट का इस्तेमाल किया, पहले ही सुरक्षा के जवान परेशान थे, अब इसमें क्या और आक्रामक होना चाहिए सरकार को? देखिए, ये सरकार को सोचने वाली बात है, पीडीपी के साथ अलायंस है, इस सरकार को ये तय करना है कि पीडीपी के अलायंस बरकरार रहना है नहीं रहना है। और मैं ये भी कहने चाहता हूँ, जब तक आप इस अलायंस पार्टनरशिप में कंटिन्यू करेंगे ये स्थिति बरकरार रहेगा। तो मैं समझता हूँ सरकार को सोचना है कि ये परिस्थिति जो है किसने क्रिएट किया और कौन कौन पार्टनर्स हैं, ये जवाब सरकार को देना होगा। सर एक और सवाल है, मौलाना अरशद मदनी ने कहा है कि अजान के लिए लाउड स्पीकर बिल्कुल जरूरी नहीं है, और जब धर्म का हुक्म आया था तो कोई लाउड स्पीकर नहीं था, फिर खासकर हिंदू इलाकों में अजान के वक्त लाउड स्पीकर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। देखिए, इलेक्शन का टाइम है, मैं तो समझता हूँ लाउड स्पीकर जब जरूरत है, जब आपके कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम्स है, अगर आप वही आवाज निकाल कर बोल सकते हैं, मंदिर हो, गिरजाघर हो, या कहीं भी हो, आपको लाउड स्पीकर्स का ज़रूरत है या नहीं है वो तो लोकल कम्युनिटी डिसाइड करेगा, क्या पॉपुलेशन है, लोकल डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट है वो डिसाइड करेगा, डिस्टर्ब हो रहा है, ये पब्लिक इश्यूज है, ये तय डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को करना है कि वो साउंड डिस्टर्बेंस है, कंप्लेंट है, उसके बेसिस पर होगा। अगर इस इश्यूज पर फतवा इशू करने लग गए तो वो गलत है। What the Congress party will do and what the Congress party will not do is to be decided at the highest level of the Congress working committee. And we are not facing any immediate elections in Kerala where the relevant issue rises. Till such time, wait for an answer. And at this... Come again? No, that will be taken, a decision will be taken at the highest level of the Indian National Congress. All alliance issues are discussed with the Congress Working Committee and then finally a decision is taken. सर, यूएस सरकार ने एडवाइजरी जारी की पाकिस्तान में ट्रेवल करने के लिए, तो उसने अपने नागरिकों को बहुत कॉशन किया, हिंदुस्तान में कहाँ ट्रेवल कर सकते हैं, कश्मीर की तरफ जाना ठीक नहीं? मैं समझा नहीं आपका क्वेश्चन। यूएस ने अपने नागरिकों के लिए ट्रेवल एडवाइजरी जारी की है जिसमें कहा है कि हिंदुस्तान यूजर फ्रेंडली देश है, वहाँ आप जाइए घूमिए लेकिन कश्मीर की तरफ मत जाइए। इसी में सर ये भी कहा है कि इंडिया में रेप की घटनाएं बढ़ी है, देखिए अमेरिकन गवर्नमेंट अक्सर ये इश्यूज़ को रेस करते हैं उनके टूरिस्ट के इंटरेस्ट से, कुछ पॉलिटिकल इंटरेस्ट भी है साथ साथ, कुछ सिक्योरिटी एडवाइजरीज है, वो तो अपना उनके एम्बेसी तय करता है कि क्या क्या सिक्योरिटी कंसर्न्स है, इस पर हमें कुछ टिप्पणी करने का ज़रूरत नहीं, होम मिनिस्ट्री और अमेरिकन एम्बेसी और पेंटागन को तय करना है कि किस एरिया सेफ है और उनका डिसीजन है ये। जी सी द पॉइंट इज वी आर नॉट अगेंस्ट फेस्टिवल्स, सेलिब्रेशन इज पार्ट ऑफ इंडियन लाइफ, बट वी हैव सर्टेन मॉरल इश्यूज। गोरखपुर हैज विटनेस्ड डेथ्स इन द हॉस्पिटल्स, Gorakhpur has also witnessed fire in that hospital. Certain vital documents have been destroyed. Our question and our address to you through the media is, will there be an investigation on the fire in the hospital, on the deaths in the hospital? Celebration festival is for the government of that state to decide. If they feel Gorakhpur has reason to celebrate, let them go ahead. But one thing we can tell you, celebration during death is not the right thing. MLA ने कहा है कि जितने भी आतंकवादी शहीद हुए हैं कश्मीर वादी में, वो सब हमारे भाई हैं और उनको शहीद का दर्जा मिला। ये पीडीपी का MLA है ना? पीडीपी आज अलायंस है भारतीय जनता पार्टी से, और भारतीय जनता पार्टी को समझाना होगा और हम लोगों को बताना होगा
कि ऐसे अलायंस पार्टनर्स जो बात करते हैं क्या वो उनसे एग्री करते हैं, क्या भारतीय जनता पार्टी विश्वास करते हैं कि उग्रवादी उनके भाई बहन हैं? अगर भारतीय जनता पार्टी विश्वास करते हैं तो उनको लिक्विडेट क्यों करते हैं? ये प्रश्न भारतीय जनता पार्टी और पीडीपी को जवाब देना होगा। देशवासी इंतजार करेंगे ये सुनने के लिए कि क्या कहेंगे।